अगर गो रोटी हम ना बनाए तो ससुराल वाले हमें बहुत बातें सुनाते हैं कि इसको तो गो रोटी ही नहीं बनानी आती। आज मैं आपके साथ एक इतना ज़बरदस्त आइडिया शेयर करूँगी कि आप मकई के आटे से ही इतनी शानदार और गो रोटी बनाओगे कि ससुराल वाले आपकी वाह वाह कर देंगे। ये देखिए इतनी खस्ता मेरी रोटी बनी थी, ना टूटी थी और इतनी गोल और परफेक्ट वही मकई के आटे से, क्योंकि अक्सर लोगों की मकई के आटे से रोटी टूट जाती है। मेरी ना टूटी थी और मैंने बहुत ही गोल रोटी बनाई है। इसमें 2 तरीके शेयर करूँगी आपके साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी, और ये रेसिपी आपके बहुत काम आने वाली है। आज मैं मकई के आटे की रोटी बनाने लगी हूँ। तो यहाँ पे पहले मैंने आटे को हम अच्छी तरह से छान लेंगे। मैंने तकरीबन 2 कप लिया था आटा। उसके बाद हमने एक पैन में पानी डालना है 1 कप, और 2 चम्मच ऑयल डाल देने हैं। उसको जब एक बॉयल आ जाएगा तब हमने इसके अंदर मकई का आटा डाल देना है। मकई का आटा डालने के बाद हमने इसे मज़ीद पका लेना है। थोड़ा थोड़ा करके आप आटा डाल दें, फिर इसे 7-7 चमचा हिलाते रहें, और फिर हमने 5-10 मिनट इसे कुक करना है। और उसके बाद इसे हमने परात में निकाल लेना है। आप लोगों ने इस तरीके से शायद रोटी ना बनाई हो मकई के आटे से, क्योंकि हम मकई के आटे को भी गंदम के आटे की तरह गूंदते हैं ना। इसको भी हमने गूंदना है, लेकिन पहले हमें इसको हमें थोड़ा सा पकाना है। पकाने के बाद आप परात में डाल दें, ठंडा होने दें, और फिर इसे दोबारा से हमने इसको गूंदना है। इस तरीके से मैं भी फ़र्स्ट टाइम ही मैंने रोटी बनाई है। वैसे तो मैंने मकई की रोटी फ़र्स्ट टाइम बनाई है अपने घर में। पहले तो मेरी अम्मी बनाती थी, और ससुराल में मेरी नंदे वगैरह भेज देती थी बना के। तो यहाँ पे मैंने ख़ुद बनाई थी। मेरी नंद ने भेजा था आटा मुझे मकई का, तो मैं सोचा चलो रोटी बना लेती हूँ। तो फिर मैंने वीडियो वगैरह काफ़ी सर्च की थी यूट्यूब पे। तो ये वाली मुझे आइडिया अच्छा लगा, तो मैंने आप लोगों के साथ भी शेयर कर दिया। जब मकई का आटा ठंडा हो गया तो मैंने परात में डाल के उसे अच्छी तरह मसला और गूंदा, जैसे हम मकई के आटे को गूंदते, फिर थोड़ा सा उसको मैंने रेस्ट दे दिया। ये ऑयल के पैकेट हैं, ये मैंने जमा किए थे किसी वीडियो के लिए, तो मेरे इस वीडियो में काम आ गए। तो मैं कोई चीज़ वेस्ट नहीं करती, इनको आपने काट लेना और इसके ऊपर हम रोटी बनाएंगे। इसके ऊपर रोटी बहुत अच्छी बनेगी और टूटेगी भी नहीं, क्योंकि ये ग्रीस हुए होते हैं ना ऑयल के पैकेट। अगर आपके पास ये वाले नहीं है तो आप दूसरे ले लें, उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लें। तो इसके ऊपर मैंने एक पेड़ा रख दिया, तो उसके ऊपर दूसरा पैकेट रख दिया, फिर उसको मैंने बेल लिया था। और फिर मैंने ये जो होती है लीड हमारे उसके पैन की, वो उससे मैंने रोटी को गोल कर दिया। ये देख कितनी गोल रोटी निकली, और किनारे आप निकाल दें, फिर दोबारा इसको बेल लें। और यहाँ पे वीडियो पे आपको नज़र आ रहा है रोटी बहुत गोल बनी है। मेरे इसकी फाइनल लुक मैंने साइडों से किनारे कट कर दिए हैं, और फिर उसी से मैं दोबारा पेड़ा करके और रोटियाँ बना ली थी। और यहाँ पे मैंने इसे फ्राई कर लिया। इस तरीके से मैं रोटियाँ बनाई, मुझे बहुत मज़ा आ रहा था रोटियाँ बनाने में। मैंने काफ़ी सारी बनाई थी। और ये देखिए यहाँ पे इसकी लुक कितनी खूबसूरत लग रही है। और दूसरा तरीका ही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मैंने प्लेट के साथ किया था। प्लेट को ऐसे दबाना है हमने, या जैसे हम रोटी मेकर में नहीं रोटी बनाते वैसे बनाना है हमने, दबा दबा के। इससे गोल तो इतनी गोल नहीं बनी थी मेरी, लेकिन अच्छी बन गई थी। लेकिन जिससे मैंने लीड से बनाई थी उससे बहुत गोल बनी थी। प्लेट से मैंने बस एक ही रोटी बनाई थी, क्योंकि मुझे इतना मज़ा नहीं आया प्लेट से बनाने का। मुझे ज़्यादा मज़ा लीड से आया था। ये जो प्लेट वाली रोटी है इसको मैंने फिर कुक भी किया था। ये टूटी नहीं थी, टेस्ट भी इसका वैसा ही था, लेकिन इसकी गुलाई वैसी नहीं हुई जैसे हमने लीड की मदद से बनाई थी। पता नहीं मेरे पास प्लेट सही नहीं थी, स्टील की प्लेट लेनी थी। स्टील की प्लेट मेरे पास नहीं थी, तो फिर मैंने इसे ट्राई कर लिया। शायद इस वजह से थोड़ी सी वो मिस्टेक हो गई। आप लीड की मदद से बनाए, देखिए कितनी गोल बनी है लीड की मदद से। बस ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। और ये देखिए यहाँ पे रोटी कितनी खूबसूरत लग रही हैं, और साग भी बहुत टेस्टी था। साग की वीडियो मैंने पहले शेयर की हुई अपने चैनल पे, आप वहाँ से जाके इसकी रेसिपी देख सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक भी कर दिया और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया।